नमस्ते, कैसे हैं आप सब। होप सब सभी ठीक हो, मस्त हो, मजे में हो। सबसे पहले आप सभी का स्वागत है सॉफ्ट टॉक्स में। आज का हमारा टॉपिक होने वाला है दादी माँ के नुस्खे। जी हाँ, मेरी दादी माँ ने मेरे साथ एक नुस्खा शेयर किया जो मैंने सोचा कि मैं आप सभी के साथ जरूर शेयर करूँ, क्योंकि ये बहुत ही इफेक्टिव है। अगर आप बहुत ज्यादा सर्दी जुकाम से गुजर रहे हैं तो ये बहुत इफेक्टिव रहेगा आपके लिए। कितनी बार होता है कि हमें इतनी ज्यादा खांसी होती है कि हम डॉक्टर को दिखाते हैं तो भी हमारी खांसी जल्दी से ठीक नहीं होती है, 10-15 दिन रहती है। और डॉक्टर की दवाई से इतना हाई डोज होता है उस मेडिसिन में जो हमें नुकसान भी करती है और हमें इतनी ज्यादा नींद देती है, इससे हमारे सारे काम पेंडिंग रह जाते हैं। और उस नींद में भी हमें इतनी ज्यादा खांसी आती है जिसका कोई जवाब नहीं है। हम कोई काम नहीं कर पाते, हम किसी से बात करते तो भी हमें बहुत ज्यादा खांसी आती है। इसलिए उसके लिए बहुत ही अच्छा और इजी नुस्खा मैं लेके आई हूँ। उसके लिए आपको ज्यादा कुछ नहीं, सिर्फ एक अदरक चाहिए होगी। उस अदरक को आपको कद्दूकस कर लेना है, अच्छे से घिस लेना है और उसका जितना भी रस है वो आपको निकाल लेना है। और वो रस निकाल के आपको उसमें से 1 टेबलस्पून पी लेना है। अब बहुत से लोग बोलेंगे भाई हम अगर एक अदरक का रस निकालते हैं तो भी बहुत सारा निकलता है, हमें सिर्फ 1 ही टेबलस्पून पीना है। तो आप बाकी का रस आप रिस्टोर करके रख सकते हैं। आप कभी सब्जी वगैरह में आप घिस के वो डालते हैं, उसके बजाय उसका रस डाल लीजिए तो भी वही टेस्ट आएगा, वो आप अपना यूज कर सकते हैं। अब बहुत से लोग का ये भी क्वेश्चन है कि भाई अगर हम उसका रस पियेंगे तो हमें बहुत तीखा लगेगा और गले में हमें उसका टेस्ट बैठ जाएगा। तो ऐसा नहीं है। अगर आपके गले में टेस्ट बैठ जाता है या बहुत ज्यादा तीखा लग रहा है तो आप थोड़ा सा शहद चख सकते हैं, क्योंकि शहद भी खांसी सर्दी मिटाने में बहुत मदद करता है। अगर आपको बहुत ज्यादा कफ है तो ये उसमें भी मदद करेगा। आपके गले में जितने भी बैक्टीरियाज है, कीटाणु है, ये सबको मार देगा। आपके गले में जितना भी कचरा जमा हुआ होगा वो ये सब निकाल देगा और ये 1 घंटे में ही आपकी खांसी ठीक कर देगा। और जुकाम भी, क्योंकि कितनी बार हम सांस भी नहीं ले पाते, हमें इतनी ज्यादा जुकाम हो जाती है। तो ये उसके लिए बहुत इफेक्टिव है, यूजफुल और हेल्पफुल भी है। अगर इस वीडियो को लेकर आपके कोई भी क्वेश्चन है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं जरूर रिप्लाई करूंगी। अगर आप चाहते हैं कि मैं आपके भी कोई टॉपिक पे वीडियो बनाऊं, लेट मी नो इन द कमेंट सेक्शन में। पूरी कोशिश करूंगी कि मैं आपके टॉपिक पे भी वीडियो बनाऊं। अगर मेरा वीडियो पसंद आया तो दोस्तों लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, बाय।